नमस्कार फ्रेंड्स। मेरा नाम रोहित पंडित है और मैं ललमटिया झारखंड से बिलोंग करता हूँ और एज ए मैं रेहोप ग्लोबल का एक डिस्ट्रीब्यूटर हूँ। तो अभी मैं घूमते घूमते लिट्टीपाड़ा गांव मखनी में आया हूँ। लिट्टीपाड़ा पाकुड़ डिस्ट्रिक्ट के अंदर पे है और यहाँ से एक रिजल्ट मिला है। हमारे एक नए कस्टमर थे, तो हम इन्हीं से जानना चाहेंगे कि आपका नाम क्या हुआ सर? मेरा नाम गुमित मत है। जी सर, आपको क्या तकलीफ था सर? सर मेरा कफ होता था सर, कसते थे। जब कसते थे तो कम से कम मेडिकल से भी दवाई लिए है, इसके गर्म पानी भी पिए, लेकिन ठीक नहीं हो रहा था। डर लग रहा था कि कैसे ठीक होगा। जी तो मेरे पास फिर कफ सिरप था और ये रेहोप ग्लोबल का ही कफ सिरप था। इसके कफ सिरप पिए तो सर हम वो कप सिरप दिखाना चाहेंगे। कौन सा कप सिरप आप लिए थे और किसके माध्यम से लिए थे? सर ये तो कप सिरप आपके द्वारा ही लिए थे सर। जी जी। तो फिर इसके बाद फिर इसके साथ एक प्रोएलमेंट है जी। जो भी लिए थे। अच्छा। तो इसको भी यूज किया है, उसको भी यूज किया, तो बहुत जल्दी हमको अच्छा लगा। तो कितने दिन में आपको रिजल्ट मिल गया था सर? कितने दिन में आपको खांसी से वो रिजल्ट मिल चुका था? ऐसे तो कसते तो इसको पीने के बाद इसके बाद थोड़ा देर बाद इसको प्रोएलमेंट पिए तो तुरंत आराम पहुंचे। चलिए एक ताली चाहेंगे सर। और हम बताना चाहेंगे कि ये कप सिरप जो है, जो कि आप अपने हमारे गुमित जी की जुबानी सुने कि इनको खांसी भरपूर था, बलगम काफी गले पे बैठा हुआ था और हमारा ये प्रोडक्ट आयु कप सील सिरप जिन्होंने मात्र और मात्र एक दिन ही सेवन किया था और इसके साथ में हमारे कंपनी के 11 प्रो ड्रॉप्स, आयु प्रो 11 ड्रॉप्स वो भी सेवन किए थे और जब दोनों को कंबाइंड में लिए तो इनको एक दिन में ही वो रिजल्ट मिल गया। और ये कप सिरप का मात्र और मात्र 100 रुपया दाम है सर। क्या सर 100 रुपया ही लगा था? जी सर। जी। तो ये शानदार रिजल्ट है। तो क्या कहना चाहेंगे सर? और भी आपके हमारे जैसे आपके जैसे लोग काफी इस बीमारी से ग्रसित होते हैं, सर्दी खांसी से, तो आप क्या अपने तरफ से बताना चाहेंगे, क्या कहना चाहेंगे? सर जैसे जब से हम इसके बारे में जाने हैं सर, अपने परिवार में बच्चा हो गया या पिताजी भी करते हैं तो यही चीज़ देते हैं। इसके बाद प्रो11 भी यूज करते हैं, उसको भी देते हैं सर। जी बाहर से मेडिकल से दवाई लाने की कोशिश नहीं करते हैं सर, नहीं लेते हैं। जब से जाने यही यूज करते हैं। तो आप और भी लोग जैसे आपका वीडियो देखेंगे सर, पूरा इंडिया लेवल पे आपका वीडियो देखेंगे, तो आप हमारे और भी लोगों को क्या सलाह देना चाहेंगे? सर हम यही कहना चाहते हैं सर कि ये चीज़ ये किसी प्रकार का पीने में भी खट्टा या दिक्कत नहीं है, मैंने पीने में बच्चा भी पी सकता है। जी, आपके कहने का मतलब है सर कि एक बार जरूर इसको ट्राई करना चाहिए, यूज करना चाहिए। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद सर। और हमारे कंपनी के तीनों मैनेजमेंट को, रेहोप ग्लोबल के तीनों मैनेजमेंट को मैं दिल से धन्यवाद करना चाहूँगा, जो कि हमारे बास्केट में हमारे पास इतना शानदार प्रोडक्ट बनाने के लिए। तो सैल्यूट है हमारे रेहोप ग्लोबल के तीनों मैनेजमेंट को, मैं दिल से धन्यवाद देता हूँ। थैंक यू सो मच।